सुनो, एक बात सुन लो, आप लोगों को भी अंधभक्तों का खिताब वैसे मिला हुआ है। अच्छा, अभी तक बोले नहीं हम। ये अंधभक्ति की बात है। ये हमारी रिस्पेक्ट थी। ये फंस गया सी है। इन्होंने बोला है, अंधभक्त बोला इन्होंने, जिसको किसी ने अभी तक आज तक नहीं देखा, ना ही उनकी कोई तस्वीर भी नहीं मिलेगी। सिर्फ स्पीड ब्रेकर के नाम से जो अपना कटवा लेते हैं, उनको आप क्या बोलोगे? अंध नमाजी बोलोगे, जो बिना देखे सुने अपना खतना करवा लेते हैं। समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? ना ही उनकी कोई तस्वीर। बोलो अंध नमाजी, बोलो अंध नमाजी। अब अंधा नवाजी हम इसको समझ नहीं पाए। बस हवा निकल गई।